बच्चों, गुड मॉर्निंग। आज हम क्रिया सत्र करेंगे जानवरों के बारे में। किसके बारे में? आप सभी ने जानवर देखे हैं? कुछ जानवर हम अपने घरों में रखते हैं, जैसे कि गाय, भैंस, कुत्ता, कैट, जो बिल्ली होती है। अब मैं आपको फ्लैश कार्ड दिखाऊंगी, ध्यान से देखना। ये देखो ध्यान से, हनी सिंह, ये देखो सभी ने देख लिया? इसका नाम क्या है? गाय, काओ। क्या नाम है इसका? क्या है इसका? काओ, गाय। ये देखो इसके दो सींग होते हैं। क्या होते हैं? ये हमें क्या देती है? दूध। क्या देती है? सभी बोलो, काओ, काओ, गाय, काओ, गाय। गाय क्या देती है हमें? दूध। ये देखो ध्यान से, ये क्या है? हॉर्स। बोलो हॉर्स, हॉर्स। घोड़ा। क्या है बच्चे? घोड़ा, जो बहुत तेज दौड़ता है। क्या दौड़ता है? तेज दौड़ता है। एक जगह से दूसरी जगह पर सामान ढोने के लिए हम घोड़े को यूज करते हैं। क्या यूज करते हैं? घोड़ा। नेक्स्ट देखो बच्चे, क्या है? ये देखो, ये क्या है? ज़ेब्रा। क्या है बच्चे? ज़ेब्रा। ये कहाँ रहता है जशमीता? जंगल में। कहाँ रहता है? कहाँ रहता है? जंगल में। इसके शरीर पर क्या होते हैं? स्ट्रिप्स होते हैं। क्या होते हैं? मनकीत सिंह का क्या होते हैं? स्ट्रिप्स। क्या होते हैं? कहाँ रहते हैं? जंगल में। कहाँ रहता है? आप सभी देखने जाओगे जंगल में इसको? नहीं देख सकते, क्योंकि इससे हमें डर लगता है। ये देखो ध्यान से, क्या है? प्रभजोत सिंह, ये क्या है? टाइगर, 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 टाइगर। चीता। क्या कहेंगे इसे? चीता। ये कहाँ रहता है? जंगलों में। कहाँ रहता है? कहाँ रहता है? वेरी गुड। और ये क्या है बच्चे? हाथी। क्या है? एलिफेंट। क्या है? एलिफेंट। हाथी। किस बच्चे ने हाथी की सवारी की है? आपने की है? मैंने तो की है, जब मैं छोटी थी मैंने की है। आप सभी ने की है? ओके। और हाथी क्या खाता है? गन्ना। क्या खाता है बेटे? गन्ना। और देखो, हाथी के क्या होते हैं? दो दांत। क्या होते हैं? क्या होते हैं? और एक पूंछ होती है। क्या होती है? और हाथी की क्या होती है? लंबी सूंड। क्या होती है? सूंड। ये क्या है? हाथी। कहाँ रहता है ये? जंगलों में। कहाँ रहता है? ये देखो, ये तो सभी को पता होगा। क्या है ये? क्या है ये? मनकीत सिंह, क्या है ये? मनकीरत सिंह, क्या है ये? कैट। कैट। बिल्ली। बिल्ली कैसे लगती है? म्याऊ म्याऊ। कैट, बिल्ली, ये कहाँ रहती है? कहाँ रहती है? हमारे घर में भी आती है। कहाँ आती है? और क्या पी जाती है? दूध। क्या पी जाती है? बोलो, बिल्ली, कैट। कैट क्या पीती है? दूध। अब मैं आपसे पूछूंगी, ये कौन सा जानवर है? ये कौन है हनी सिंह? क्या है? मनकीरत सिंह, ये क्या है? एलिफेंट। इसे हम क्या कहते हैं? हाथी। क्या कहते हैं? ये क्या है? क्या है? ज़ेब्रा। और ये क्या है? नो, टाइगर। क्या है? टाइगर कहाँ रहता है हरमन?
होती है?